Start. We welcome you to school today, school today, school today. We welcome you to school today. Please come and play. We are glad to have you here today, here today, here today. We are glad to have you here today. Yes, it's a special day. Welcome. Welcome to this new and beautiful, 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 beautiful day. Like you all. All right, kiddos. Now, kids, let's start singing Fruit Salad. Start. Let's start singing Fruit Salad. Come on. Watermelon, watermelon, papaya. Papaya, chiku chiku chiku, chiku chiku chiku, fruit salad, custard apple, pineapple, pineapple, guava, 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 fruit salad. Namesh, आपको भी करना है बच्चा. After fruits, yeah, vegetables. Well done. Start. Bottle got, potato, potato, onions. Vegetables, vegetables, cauliflower, cauliflower, tomato, tomato, cabbage, vegetables. All right. Now everyone stand up for national anthem. Start. Thumbs inside, fingers on the top, and hands by your side. Attention. Now no one is going to move. Very good, bachcho. Very nice. Start. Jane gane mane adhinayak jaya hai Bharat bhagya vidhata Punjab Sindh गुजरात मराठा द्राविण उत्कल बंग विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंग तब शुभ आशीष मांगे गाए तब जय गाथा जन गण मंगल दाय जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय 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 हे जय हिंद. ऑल राइट. Now, let's do some exercises, then we'll start our class. Come on, stand up. Let's do some exercises. So, stretch your arms and clap. Stretch, clap, stretch your arms, clap. Come on, clap, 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 clap. Now, wiggle your fingers. Wiggle, wiggle, slowly, slowly, slowly. Now, fast. Fast, fast. Now keep both the hands on your waist. आपके दोनों हाथ आपकी कमर पे रखो and start jumping. Jump, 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 jump. Now, what you have to do? You have to raise your hands higher and bend. Try to touch your feet. Come on, raise your hands higher
and bend yourself. Try to touch your feet without bending your knees. Start again. Raise your hands higher and bend yourself. Try to touch your feet. All right, bachcho. All right. Now, what you have to do? You have to run. Come on, come on. Run, run, run fast. Run fast, run fast, run fast. Yay! Chalo. Now, bachcho, sit down. Sit. Acha, Annie will forget that. Okay, no problem, beta. We'll do it on Monday, this exercise. Theek hai, Annie? Sit down. So, kids, let's talk about the day and the date. So, today the day is Saturday. What is the day today? Today is Saturday and the date is 16 October 2021. Tell me how many days are there in a week? Ek week mein kitne days hote hain? 7 days. 7. So, start. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. And Sunday is the holiday. All right. Now, bachcho, let's start our work. ठीक है सो टुडे अच्छा किड्स फर्स्ट ऑफ ऑल यू लेट मी नो यू टेल मी हाउ टू सिट इन द क्लास क्लास में हमें कैसे बैठना है यू टेल मी कैसे बैठना है क्लास में वी हैव टू सिट प्रॉपरली योर बैक शुड बी स्ट्रेट कोई भी टेबल पर ऐसे लीन होकर नहीं बैठेगा जस्ट नाउ अभी मैं देख रही हूँ बहुत सारों को सिट प्रॉपरली ठीक है ऑल राइट सो किड्स टुडे वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट ऑर्गेनाइजिंग थिंग्स बीइंग ऑर्गेनाइज्ड सो व्हाट डू यू मीन बाय बीइंग ऑर्गेनाइज्ड मींस टू कीप एवरीथिंग एट देयर प्रॉपर प्लेस हर सामान को अपनी जगह पर रखना सही जगह पर रखना दैट इज नोन एज ऑर्गेनाइजेशन सो फॉर दैट आई वॉन्ट टू शो यू समथिंग Just a minute. I'm going to share it again. So today we are going to discuss about being organized. Organized मतलब होता है किस तरह से हम हर चीज को अपनी प्रॉपर जगह पर रखते हैं हु इज टचिंग दिस गीतांशी डू नॉट टच द स्क्रीन ऑल राइट किड्स सो इज इट विजिबल टू यू चलो आई शो यू गीतांशी डू नॉट टच द स्क्रीन ओके सो लुक आपको कुछ दिख रहा है क्या दिख रहा है आपको मुझे बताओ वॉट यू कैन सी हियर द गर्ल एंड द बॉय द स्मॉल गर्ल अच्छा नथिंग इज विजिबल कैन यू सी द स्क्रीन ओके सो लुक वॉट यू कैन सी हियर द स्मॉल गर्ल एंड द स्मॉल बॉय लाइक यू दे ऑल दे बोथ आर हेल्पिंग देयर मदर वो दोनों अपनी मामा की हेल्प कर रहे हैं किस चीज में हेल्प कर रहे हैं टू कीपिंग ऑल द थिंग्स एट प्रॉपर प्लेस सो दैट वी आर डिस्कसिंग टुडे ऑर्गेनाइजिंग बीइंग ऑर्गेनाइज्ड मींस टू कीप एवरीथिंग एट देयर प्रॉपर प्लेस हर चीज को हमें उसकी सही जगह पर रखना है अब मुझे बताओ कि कौन कौन ऐसा है जो मामा की मदद करता है टू अरेंज टू कीप प्रॉपरली ऑल द थिंग्स कोई ऐसा है एनीवन Anyone of you, raise your hand. Gitanshi, you are helping your mother for organizing the things. That's a good thing. Anyone else? Annie, okay, very nice. Advait,
वेरी गुड. अच्छा लिसन बच्चो, सो वी ऑल हैव टू ऑर्गेनाइज अवर थिंग्स. अच्छा नाउ यू टेल मी, जब आपकी क्लास फिनिश हो जाती है, आपकी क्लास जब फिनिश हो जाती है तो आप क्या करते हो उसके बाद? वॉट यू डू एट दैट टाइम? विल यू कीप योर बैग एट प्रॉपर प्लेस? क्या आप अपने कॉपीज को बैग के अंदर डालते हो प्रॉपरली? क्या आप अपने बैग को प्रॉपरली प्लेस पर रखते हो? यस और नो? नो है ना, तो मुझे पता था, आई नो दैट, बट यू शुड डू दैट. यू हैव टू ऑर्गेनाइज योर थिंग्स, है ना. हमारी जो भी चीज होती है, ऐसे नहीं कि आपको दूसरी चीजें भी अरेंज करनी है. नो, यू हैव टू प्रॉपरली अरेंज योर बिलोंगिंग्स, आपका जो भी सामान है. अच्छा नाउ अब मुझे बताओ कि आफ्टर प्लेइंग विथ योर टॉयज, आपके पास बहुत सारे गेम्स होंगे, बहुत सारे टॉयज होंगे, है ना. यू ऑल आर हैविंग मेनी टॉयज, मेनी गेम्स विथ यू, इजंट इट? यस. सो आफ्टर प्लेइंग विथ दोज गेम्स, आफ्टर प्लेइंग विथ दोज टॉयज, आप उसके साथ क्या करते हो? कौन बताएगा मैम को? एनी, चलो एनी यू से अनम्यूट एंड से व्हाट यू डू विद दैट. गुड मॉर्निंग बेटा, टेल मी, आप अपने गेम्स के साथ प्ले करने के बाद वो टॉयज का क्या करते हो, गेम्स का क्या करते हो? एको हो रही है मैम आवाज एक्चुअली. एनी बोलो, अब बोलो बोलो, अब बोलो बोलो, अब बोलो बोलो, अब बोलो बोलो. ओके आई थिंक देयर माइट बी सम प्रॉब्लम मैम, एको हो रही है आवाज. ऑल राइट, सो आप चलो आप अपने हाथ उठाओ. कौन कौन अपने टॉयज से प्ले करने के बाद, आफ्टर प्लेइंग विथ योर टॉयज, आफ्टर प्लेइंग विथ योर गेम, आप में से कोई है जो उसे प्रॉपर प्लेस पर रखता है जहां से निकाला था उसने? एनीवन? क्यारा, क्यारा यू कीप इट ऑन द प्लेस, वेरी नाइस. एंड एनीवन एल्स? नो. इलीना, इलीना यू ऑल्सो कीप योर थिंग्स एट प्रॉपर प्लेस, दैट्स अ वेरी गुड थिंग. एनी? ओके. सो बच्चो आफ्टर प्लेइंग विथ योर टॉयज, आफ्टर प्लेइंग विथ योर गेम्स, यू ऑल हैव टू कीप ईच एंड एवरीथिंग एट प्रॉपर प्लेस. ठीक है, जब आप प्ले कर लो अपने टॉयज से, अपने गेम्स से, तो आस्क योर मामा, आपको मामा से पूछना है कि मामा वेयर टू कीप दिस, इसको कहाँ रखना है. ओके कभी भी आपको उस चीज को वहां नहीं छोड़ना है. यू डोंट हैव टू लीव ऑल योर बिलोंगिंग्स, ऑल योर टॉयज, ऑल योर गेम्स एट द प्लेस वेयर यू प्लेड विथ इट. ऐसे नहीं कि हमने प्ले करा और हम वहां से उठकर चले गए. नो, यू हैव टू कीप ऑल द थिंग्स एट प्रॉपर प्लेस. ठीक है, आस्क योर मामा के मामा वेयर टू कीप इट. ऑल राइट, नहीं अगर हम करेंगे तो क्या होगा? विल गेट हर्ट. अगर उस रूम में कोई आया और उसके पैर में आपके टॉय से लग गई, देन सो दैट्स वाई यू हैव टू कीप ऑल द थिंग्स एट प्रॉपर प्लेस. ऑल राइट, लुक, द स्मॉल बॉय एंड स्मॉल गर्ल इज हेल्पिंग देयर मदर टू ऑर्गेनाइजिंग द शेल्फ. इन द सेम वे आपको भी अपनी मम्मा की मदद करनी है चीजों को जगह पर रखने में. ठीक है, ऑल राइट. नाउ लुक, अब आई वॉन्ट टू शो यू टू डिफरेंट रूम्स. मैं आपको टू डिफरेंट रूम्स बताना चाहती हूँ. कैन यू सी दिस रूम? अब यहाँ देखो, ये रूम में क्या सब चीजें प्रॉपर प्लेस पर हैं? टेल मी, ये जो रूम है इसमें सारी चीजें प्रॉपर प्लेस पर हैं? टेल मी, यस और नो? यस और नो? नो. लुक, ऑल आर स्कैटरिंग हियर एंड देयर. टॉयज भी इधर उधर फैले हुए हैं, शूज, सॉक्स, ब्लैंकेट, पिलोज, कोई भी चीज सही जगह पर नहीं है, है ना. तो क्या ये रूम अच्छा लग रहा है आपको? ये रूम अच्छा लग रहा है? नो. अब नेक्स्ट रूम देखो. लुक, लुक एट दिस रूम. इज इट टाइडी? क्या रूम ये वाला रूम अच्छा है? यस. व्हाई? व्हाई इट इज लुकिंग टाइडी? क्यों ये रूम अच्छा लग रहा है? बिकॉज ऑल द थिंग्स आर ऑर्गेनाइज्ड इन अ प्रॉपर वे.
जो सारी चीजें थी वो प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड हैं, वो प्रॉपरली अपनी जगह पर हैं। देखा आपने, कैन यू सी द डिफरेंस? तो इसलिए वी आल्सो हैव टू ऑर्गेनाइज अवर बिलोंगिंग्स, अवर थिंग्स, हमें हमारी अपनी चीजें सबको प्लेस पर रखना है। जब आपकी क्लास खत्म हो जाए, आफ्टर योर क्लास फिनिश्ड, आपको अपनी बुक्स, अपनी पेंसिल्स, यू ऑल हैव टू कीप इट इन योर बैग, आपको उसको अपने बैग में रखना है। एंड कीप योर बैग एट प्रॉपर प्लेस, आस्क योर मामा के मामा वेयर टू कीप माई बैग एंड देन कीप इट देयर। So this is organizing things. Okay, now look at both the rooms. अब आप easily यहाँ पर difference पता कर सकते हो. Can you see both the rooms? एक room में देखो चीजें सब इधर उधर हैं. Toys भी बच्चों ने खेला तो वहीं फैला दिए हैं. Socks, car. तो अगर ऐसे room में कोई भी आएगा तो वो hurt हो सकता है, isn't it? किसी को भी लग सकती है, कोई गिर सकता है, बॉल से टकराकर गिर सकता है, किसी को टॉय की लग सकती है, हम अपने आप को हर्ट कर सकते हैं। और सेकेंडली इट इज नॉट एट ऑल लुकिंग गुड, देखो कितना गंदा लग रहा है ना। अब आप सेकेंड रूम की तरफ देखो, लुक एट द सेकेंड रूम, हाउ प्रॉपरली इट इज ऑर्गेनाइज्ड, है ना, सारी चीजें अपनी प्रॉपर प्लेस पर हैं, बुक्स शेल्फ पर रखी हैं, टॉयज बॉक्स में रखे हैं, शूज, ब्लैंकेट, पिलोज, ईच एंड एवरीथिंग आर केप्ट एट प्रॉपर प्लेस। आपको समझ में आ रहा है? सो दिस इज द डिफरेंस। नाउ यू हैव टू डिसाइड आपको अपने रूम को कैसा रखना है, कैसे रखना है आपको, फर्स्ट रूम जैसा रखना है कि सेकेंड रूम जैसा रखना है, करो डिसाइड, लेट मी नो हाउ यू वॉन्ट टू कीप योर रूम, द फर्स्ट वन जिसमें सारी चीजें फैली हुई हैं और द सेकेंड वन जो प्रॉपरली ऑर्गेनाइज है, फर्स्ट वन और सेकेंड वन, टेल मी विच काइंड ऑफ रूम यू वॉन्ट टू कीप। आप बताओ आपको फर्स्ट वाला चाहिए कि सेकेंड वाला चाहिए, लेट मी नो। यस, वेरी गुड, सेकेंड वन, बिकॉज इट इज टाइडी, वो क्लीन है, अंडरस्टूड? सो आपको समझ में आया, आपको हमेशा अपनी चीजों को प्रॉपर प्लेस पर रखना है। कभी अगर हम घर के बाहर जाते हैं, whenever we step out of our house, और अब हम जब बाहर से घर पर आते हैं तो हम क्या करते हैं, क्या आप अपने शूज को प्रॉपर प्लेस पर रखते हो, टेल मी, कैन यू कीप ऑल द थिंग्स, ऑल द शूज, योर शूज एट रैक और इन द कबर्ड और एट प्रॉपर प्लेस आप रखते हो, और के बीच में ही उसे फेंक देते हो, एक शूज हमने वहां थ्रो करा, एक शूज हमने यहाँ थ्रो करा, ऐसे करते हैं, क्या करते हो आप, टेल मी, नो, अद्वैत इज सेइंग नो। सो यू कीप योर शूज एट प्रॉपर प्लेस इन द रैक और इन द कबर्ड, यस। एंड कृष्णा, व्हाट यू डू, क्यारा, कैन यू कीप योर स्लीपर्स, योर शूज एट प्रॉपर प्लेस और कैन यू थ्रो हियर एंड देयर, नो। रुजैन, लवेश, जागृति, सो आप करते हो या ना करते हो, फ्रॉम टूडे ऑनवर्ड्स यू हैव टू कीप ऑल योर बिलोंगिंग्स एट प्रॉपर प्लेस। आई एम गोइंग टू आस्क योर मदर, आपको समझ में आया, अभी हमारी क्लास खत्म होगी तो आपको क्या करना है, वॉट यू हैव टू डू, यू हैव टू कीप योर पेंसिल्स, योर कॉपीज, एवरीथिंग इन योर बैग, आपको सब चीजों को अपने बैग में रखना है, एंड देन उस बैग को आपको कहाँ रखना है, प्रॉपर प्लेस पर रखना है, ठीक है। डोंट ask your mama to do this for you, don't wait for your mama to come and collect all your belongings and keep it on the proper place, why mama aise karengi, aapko karna hai, all right, you have to keep all your belongings, your things at proper place, jab bhi aap play karo, aapko play karne ke baad aapki sari cheezon ko aapko collect karna hai and you have to keep it properly at the proper place. All right, so this is organizing the things. Understood? Organizing things. What do you mean by organizing things? To keep our things, to keep our belongings at proper place. ऐसे वैसे इधर उधर नहीं फेंकना है, हर चीज को हमें place पर रखना है. All right, so mothers, I am going to ask you. Kids, I am going to ask your mother.
कि क्लास खत्म होने के बाद आफ्टर एंडिंग द क्लास आपने अपने बैग को अपनी कॉपीज को कहाँ रखा, प्रॉपरली रखा कि नहीं, हैव यू केप्ट योर बैग एट प्रॉपर प्लेस और नॉट, आफ्टर प्लेइंग विद द टॉयज क्या आपने टॉयज को अपनी प्लेस पर रखा कि नहीं. ऑल राइट, सो यू हैव टू प्रॉपरली ऑर्गेनाइज ईच एंड एवरीथिंग, आपको प्रॉपर प्लेस पे रखना है सो दैट कोई भी हर्ट भी नहीं होगा उससे एंड आपका रूम नीट लगेगा. ओके बच्चों, ऑल राइट, नाउ किड्स, मदर्स काइंडली गेट देयर आर्ट एंड क्राफ्ट बुक. एज यू डोंट मैसेज यू रिगार्डिंग इट बट एज वी हैव सम टाइम सो आई एम गोइंग टू शो देम हाउ टू शो अ फिश, हाउ टू ड्रॉ अ फिश. ठीक है, सो गेट द आर्ट एंड क्राफ्ट बुक एंड ओपन वन ब्लैंक पेज ओवर देयर. सो एज वी हैव more time left with us, so I'm going to show them how to draw a fish. You can even take the drawing book or you can take the art and craft book, it's your choice. All right, hamari jo sketching book hai jisme hum drawings banate hain, you can take that also, or if you want you can take your art and craft book also. There are so many pages, blank pages there in that book. So today we are going to draw a fish. I'm going to show you how to draw a fish. If you are taking any, you are art and craft book, you can take any blank page over there. Doodle wale jo page hai, doodle something here, you can take that page also. Or if you want, you can take the sketchbook also, jin mein hum log pictures banate hain. All right, start kare. Shall we start, bachcho? Namesh, where are you? Namesh, come and sit in front of the screen. Chalo, come on. Ready? Shall we start? Namesh. All right, bachcho. So today we are going to see how to draw a fish. ठीक है, चलो लेट्स स्टार्ट, कम ऑन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू मेक अ सर्कल, मेक अ सर्कल. Open your Jagrati, beta, you have to cover your mouth. So for making a fish, first of all you have to make a circle. Drawn. Now, at the end of the circle, you have to make two slanting lines like this. Okay, now you have to make inverted C. आपको यहां पर inverted C draw करना है, like this. Inverted C, inverted C, inverted C. जैसे हम थ्री बनाते हैं ना, यू हैव टू मेक थ्री लाइक दिस, थ्री इन दिस वे यू हैव टू मेक कर्व्स.
Done. Now kids, make two slanting lines here like this. Come on, two slanting line aapko banani hai in this way. Two slanting lines. And curve. Okay, two slanting lines you have to make and curve. Then again you have to make two slanting lines and curve. Start. The school is over for us today. Done our work, done our play. Before we go, we come to say thank you, Heavenly Father, for this beautiful day. All right, kids, bye bye. Take care. Have a nice day. Have a nice Sunday. Yes, Kiara, well done, beta. Very nice. Very good. Have a nice Sunday, everyone. Enjoy your weekend. Enjoy your Sunday. Bye. See you in the next class. Bye-bye. Take care.